हेलो दोस्तों, एक इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे होंगे हमारे पास पॉन्ड का ये होम थिएटर आया है ठीक होने के लिए। तो दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि हमने ये अलग से लगा रखी है। हमने ब्लूटूथ नहीं है इसमें जो ये होम थिएटर आया है, तो हमने ये ऑक्स वाली लीड लगा रखी है। तो दोस्तों मैं आपको चालू करके दिखा देता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या है हमारी। अभी मैं कनेक्ट करता हूँ आपके सामने ही। ठीक है दोस्तों, तो मैंने गाना चलाया और अभी मैं आपको चेक करा देता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो दोस्तों आप देख सकते हो वहाँ पे भी चल रहा है हमारा ये। मैं स्पीकर के वायर लगाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारी तेज़ आवाज़ है। और अभी मैं दूसरे वाले में दिखाऊँगा, तो मैं नीचे वाले इसमें RC सॉकेट में दिखा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत मंदी आवाज़ है। ठीक है, यहाँ पे हमारी तेज़ आवाज़ है। ठीक है दोस्तों, तो आपको सुनाई दे रही होगी दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे भी हमारी मंदी आवाज़ है। ठीक है दोस्तों, तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे मैंने जैसे नीचे लगाया तो यहाँ पे मंदी आवाज़ आ रही है, और यहाँ पे ऊपर वाले सॉकेट में लगाता हूँ दूसरे वाले में आउटपुट में, तो यहाँ पे हमारी तेज़ आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों मैं जैसे मैं वॉल्यूम बढ़ा रहा हूँ घटा रहा हूँ, यहाँ पे भी हमारी सही वर्क कर रही है ये वॉल्यूम। तो दोस्तों हमारी इसमें फॉल्ट क्या हो सकता है अभी मैं आपको दिखाऊँगा। तो दोस्तों ये हमारे पीछे का तो फॉल्ट है नहीं, पर हमारा जो आगे का पैनल है हमें उसे खोलना पड़ेगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार और। ठीक है दोस्तों, तो आपको पता चल गया होगा कि हमारा फॉल्ट क्या है। तो अब मैं आपको आगे का फॉल्ट दिखा देता हूँ इसमें फॉल्ट क्या हो सकता है आगे की तरफ से। तो मैंने ये पैनल खोला और आपको अब चेक कराऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमारे ये वॉल्यूम रहती है, यहाँ पे हमारे वॉल्यूम के जो कार्ड से जो हमारे वॉल्यूम पे वायर जाए रहते हैं, तो यहाँ पे हमारे कोई सा भी टूट नहीं रहा है, आप देख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा कोई सा भी नहीं टूट रहा है। तो अब हमें क्या चेक करना होगा, जो उनसे हमारे आउटपुट वाले तार आ रहे हैं वो भी चेक करने होंगे, जो वहाँ से आ रहे हैं अंदर की साइड से बोर्ड पे से पैनल के लिए वॉल्यूम पर। तो दोस्तों वे भी हमारे सारे सही लग रहे हैं। ठीक है, तो हमारी प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, आप अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ। जैसे कि हमने वायर चेक किए, सब प्रिंट विंट चेक किए, कोई भी नहीं फट रहा है। तो दोस्तों अब ये आखिरी में जो वॉल्यूम बचती है, पहले हम इसे चेक करेंगे कि हमारे सही तो है, सही है, ये ख़राब है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारी वॉल्यूम की वजह से भी आ जाती है। जैसे कि एक में मंदी आवाज़ आ रही है और एक में तेज़ आवाज़ आ रही है। वो किस वजह से होता है दोस्तों, ज़्यादा पुरानी वॉल्यूम हो जाती है तो उस वजह से हो जाता है। तो दोस्तों ये मेन वॉल्यूम है, उसे मैं आपको चेक करा रहा हूँ। अभी मैं आपको चेक कराऊँगा दोस्तों इस पर ही। ठीक है, तो ये वाली जो मेन वॉल्यूम है उस पर मैं आपको चेक कराऊंगा। और गाइस हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो दोस्तों मैं अभी आपको मैं चालू करके दिखा देता हूँ इसे। पहले मैं इसे खोल लेता हूँ पूरे को बोर्ड को, कि नीचे से भी पता चल जाएगा हमें कहीं से वायर तो नहीं टूटे कभी उसके वजह से हमारी ये प्रॉब्लम बन रही हो। ठीक है, तो ये वाले हम सारे इसके पेज जो रहते हैं बोर्ड के आगे के पैनल के, उसे खोल के आपको चेक कराएंगे दोस्तों कि हमारा किस में प्रॉब्लम है। पीछे की तरफ है, पीछे की तरफ तो हमने दोस्तों देख लिया है, पर जो हमारे आगे की तरफ है उसे हम चेक करेंगे। तो हमें कैसे चेक करना चाहिए अभी मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखना तो तभी अच्छे से समझ में आएगा। तो यहाँ से हमने सारा बोर्ड को खोल लिया है आगे के पैनल में से। तो यहाँ से हम इसके जो रहते हैं आगे के नट, इसे अच्छे तरीके से खोल लेंगे, जो वॉल्यूम से घुमाने वाले होते हैं। तो ये हमने निकाल लिए हैं, और निकालने के बाद आपको अब इसे चेक कराते हैं। तो जैसे कि मैंने इसे खोल लिया है पूरे बोर्ड को, तो दोस्तों यहाँ पे हमारा पूरा बाहर आ चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे 7805 भी लग रही है, और यहाँ पे हमारी ये वॉल्यूम भी है। तो दोस्तों ये वाली मैन वॉल्यूम थी, मैंने आपको बताया था। यहाँ पे हमारे सब चीज़ सही है, आप देख सकते हो, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे हमारी सब चीज़ सही है। तो ट्रैक करके देखेंगे दोस्तों, कोई सा ट्रैक टूट तो नहीं रहा है बीच में से। तो यहाँ पे भी हमारा नहीं टूट रहा है। ठीक है, तो सारे वायर लग रहे हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर बिल्कुल सब चीज़ सही है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी सब चीज़ ठीक है। तो अब इसके बाद हम क्या चेक करेंगे दोस्तों, आउटपुट वाले जो वायर आ रहे थे वो भी हमारे सही है। यहाँ पे ट्रैक करके देखेंगे कि हम इसमें जो हमारे आउटपुट वाले रहते हैं वे भी हमारे सही लग रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब हमें क्या चेक करना चाहिए, अब हमें पहले इसे ऑन करते हैं और फिर आपको चेक कराएंगे। वो कैसे कराएंगे दोस्तों अब देखना आप।
ठीक है दोस्तों, तो मैंने ये ऑन किया। तो ऑन करने के बाद दोस्तों अब हम आपको चेक कराते हैं, जैसे कि पहली और दूसरी तीसरी पिन। दूसरी तीसरी तो दोस्तों इस 6 टर्मिनल में हमारी हो जाती है, दूसरी तीसरी ग्राउंड। और जो पहली रहती है हमारी, पहली और चौथी जो पिन रहती है वो आउटपुट वाली रहती है। तो दोस्तों मैंने वॉल्यूम तेज़ कर लिया है दोनों, बेस के भी और वैसे भी। ठीक है, तो ये हमने जो वॉल्यूम है ये हमने बिल्कुल तेज़ कर लिए। तो अब आपको चेक करा देते हैं दोस्तों चिमटी से। तो ये हमने दूसरी पे और चौथी वाली, वो पहली पे और चौथी वाली पिन पे आपको टच करा के दिखा रहे हैं आउटपुट पे, तो हमारे सही चल रही है। ठीक है दोस्तों, अब हम इनपुट पे चेक करेंगे, हमारी इनपुट पे अभी हमारी आ रही है या नहीं आ रही है, उस पर भी हम चेक करेंगे दोस्तों। तो हमें जैसे ग्राउंड पे लगा रहे हैं तो वो भी हमारी इक्वल आवाज़ आ रही है। ठीक है, इनपुट पे भी हमारी इक्वल आवाज़ आ रही थी, तो वो भी सही है। आउटपुट भी सही है दोस्तों, क्योंकि हमने चिमटी से टच करके देखा तो इक्वल आवाज़ हमारी आ रही थी। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी बिल्कुल अच्छी तरीके से आवाज़ आ रही है। तो आप ऐसी वॉल्यूम का ख़राब या सही का आप पता लगा सकते हो। अगर आपको ये प्रॉब्लम है, एक में तेज़ आवाज़ आ रही है, एक में मंदी, अगर फिर भी नहीं होता वॉल्यूम बदलने के बाद भी, आपको क्या करना होगा दोस्तों, फिर आपको आउटपुट वाली जो आईसी रहती है उसे आपको बदल देना होगा। ठीक है, जो मैंने आपको बताया, तो उसकी आईसी आप बदल सकते हो, फिर ये प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल अच्छे तरीके से ख़त्म हो जाएगी। अगर वॉल्यूम बदलने के बाद भी नहीं होता है, तो वो रीज़न दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपका वॉल्यूम बदलने पर भी नहीं होता है तो आप उसकी फिर आप आईसी बदल सकते हो, फिर वो प्रॉब्लम आपकी सही हो जाएगी। तो मैं आपको पहले वॉल्यूम बदल के देखता हूँ और फिर जो आपको बताऊँगा दोस्तों, जो आईसी हमारी, अगर हमारी आईसी में फ़ॉल्ट होता दोस्तों वो अलग ही पता चल जाता, पर हमने चेक कर लिया वो। तो जो हमें पता चले दोस्तों वॉल्यूम में दिक्कत है, तो वॉल्यूम में हमें बदलनी होगी। अगर वो उसमें जो आईसी में दिक्कत हो, अगर हमने वॉल्यूम भी बदल दी और फिर भी हमारी ये दिक्कत है, तो फिर हमारी जो आईसी थी वो हमारी ख़राब है। ठीक है, फिर आप आईसी बदल सकते हो, अगर हमारी वॉल्यूम भी बदलने के पे भी यही काम कर रही है तो मंदी आवाज़ का। तो अब हमने इसे बोर्ड को सेट करते हैं और फिर आपको चेक कराएंगे। तो पूरे बोर्ड को हम इसे सेट कर लेते हैं और फिर आपको दोस्तों इसे लगा के आपको चेक कराएंगे दोस्तों, हमारी आवाज़ आई है अभी भी तेज़ ही है नहीं। तो आपको पता चल जाएगा दोस्तों आपका वॉल्यूम में फ़ॉल्ट है या आपका उसमें फ़ॉल्ट था आईसी में। तो आईसी का फ़ॉल्ट तो दोस्तों ये बहुत कम होता है, पर ज़्यादातर ये जो वॉल्यूम रहती है इनका फ़ॉल्ट ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर हमने इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से सेट कर लिया है। ठीक है दोस्तों, तो ये दोनों बोर्ड जो रहते हैं हमारे पैनल के आगे के, एक तो पैनल ही रहता है दोस्तों जो हमारा ब्लूटूथ वाला डिजिटल रहता है कार्ड, और एक नीचे वाला जिसमें हम वॉल्यूम और इसमें माइक्रो स्विच लगे रहते हैं, उसे बिल्कुल अच्छी तरह से कस लेते हैं दोस्तों। तो फिर कसने के बाद आपको फिर चेक कराते हैं दोस्तों हमारा ये चला है नहीं अभी भी। ठीक है, तो हमने ये कस लिया दोस्तों अच्छे तरीके से। तो अब हमने आपको चेक करा देते हैं। तो ये हमने वॉल्यूम मंदी है वैसे, क्योंकि उस उधर से हमारी मंदी आवाज़ आती है ये बिल्कुल 0 पे। तो अब आपको हम चेक कराएंगे दोस्तों हमारी चली है या नहीं। ठीक है दोस्तों, पहले वाले ये आपको मैं दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर हमारी तेज़ आवाज़ हो चुकी है, तो मैं आपको पहले वाले में दिखा रहा हूँ। तो देख सकते हो दोनों में हमारी तेज़ आवाज़ है। ठीक है दोस्तों, आउटपुट वाले स्पीकर में। तो दोस्तों आप देख सकते हो वही है हमारे पहले वाले ही। तो हमारी बिल्कुल अच्छी तरीके से आवाज़ बिल्कुल सही हो चुकी है, क्योंकि हमने वॉल्यूम बदली थी। तो दोस्तों ये वाला जो ज़्यादातर फॉल्ट रहता है ये वॉल्यूम में रहता है। तो दोस्तों आप देख सकते हो वहाँ पे भी हमारा चल रहा है और यहाँ पे भी मैंने आपको सामने चला रखा है। ठीक है, तो अब इसे पैक करेंगे दोस्तों, बस इसे दे देंगे ऐसे ही। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा फॉल्ट कहाँ का था, हमारा आईसी का तो रहता नहीं दोस्तों, मैंने आपको बता दिया था पहले ही। तो ये हमारा वॉल्यूम का फॉल्ट था, तो हमने ये बदल दिया। ठीक है दोस्तों, तो आई होप गाइस सबको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम, जय हिंद।